नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज। आज के इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं धौआ एनबीआर के बारे में। ये अपना धौआ का एनबीआर है 64 चैनल का। ज़रा इसमें फोकस मारना देश। और इसको हम न्यूट्राइज करेंगे। सबसे पहले तो हम रैक में इसको इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद फिर इसको एक्टिवेट करेंगे, न्यूट्राइज करेंगे और इसमें कैमरे ऐड करेंगे। और ये अपना रैक है। आदेश रैक दिखा दो ज़रा। इसी रैक में हम हैंग करेंगे। इसको कर लेंगे हम ओपन। ये है अपना एनबीआर की पैकिंग। ये एसेसरीज इसमें आती है। इसको हम साइड में कर दे रहे हैं अभी। और एनबीआर को हम निकाल ले रहे हैं। ये दिखाया आदेश। ये फ्रंट पैनल है अपना। 2 यूएसबी दी गए हैं। ये धौआ का लोगो है। और यहाँ पे स्टेटस, हार्ड डिस्क, नेट और पावर का एलईडी दी गई हैं। और इसके बैक साइड जो है अपना पावर है, ऑन ऑफ का स्विच दिया गया है। डबल लैन, यूएसबी, ई साटा भी लगा सकते हैं, डबल एचडीएमआई और एक बीजीए आउटपुट के लिए। माइक भी दिया गया है। एक ये आउट है, एक ये आउट है, एक इन है, मतलब 2 आउट 1 इन दिया गया है। VO2 दिया गया है। RS232 दिया गया है। और इसमें अलार्म सिस्टम वाला पूरा सिस्टम दिया गया है। इसको हम साइड में कर दे रहे हैं। और एसेसरीज में देखते हैं क्या है। ये देखिए, इसमें लैन केबल है। ये माउस है अपना। और कुछ मैनुअल्स हैं और पावर कॉर्ड है और साटा केबल्स हैं। ये देखिए, इतनी साटा केबल्स दी गई हैं। ये अंदर कर दे रहे हैं। और इसमें जो इसके एंगल्स हैं जो रैक में हमारे बंधेंगे, ये पेंचे दिए गए हैं। ये अपने पेंचे हैं जो रैक में इंस्टॉल होंगे। ये रैक में बंधेगा एनबीआर ऐसे। ये जैसे इंस्टॉल होगा तो ये पेंच उसी के लिए दिए गए। ये हार्ड डिस्क के लिए दिए गए। तो दोस्तों, अब इस एनबीआर में हम हार्ड डिस्क को इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम पेंच ओपन कर लेंगे। और पेंच हम ओपन कर चुके हैं। इसको ओपन कर लेंगे। ये देखिए, ये ओपन हो गया है। 8 साटा हैं। इसमें 8 हार्ड डिस्क आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये है, हम एक हार्ड डिस्क लगाएंगे 8 TB की, 8 टेराबाइट। और इसको हम ऐसे यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। और यहाँ पे एक पेज मिल गया, 2 पेज मिल गया। और यहाँ पे हम इसको टाइट कर लेंगे पेज को। हार्ड डिस्क को इंस्टॉल कर रहे हैं। अब इसमें हम साटा केबल लगाएंगे और पावर केबल लगाएंगे। ये एक साटा केबल है और इसको ऐसे लगाना है। और यहाँ पे पोर्ट नंबर 1 पे लगा लेंगे साटा 1, कट देख करके। ये देखिए। और ये पावर केबल है, पावर भी हम लगा लेंगे। ये ना पावर हो गया इंस्टॉल। ये भी हो गया इंस्टॉल प्रॉपर। और इसका बॉक्स हम क्लोज कर देंगे। अब इसके हम पेंच लगा देंगे। अब इसको हम इंस्टॉल करेंगे, रैक में इंस्टॉल करेंगे। तो रैक में इंस्टॉल करने से पहले हम इसमें ये पेंचे लगा लेंगे।
इसको टाइट कर लेंगे, इसी से ये रोका जाएगा। चलिए रैक में हम इंस्टॉल करते हैं इसको। इंस्टॉल हो चुका है, ये हमने रैक में इंस्टॉल कर दिया है।